कूलिंग प्रोवाइड करता है। एसी डिलीवर होने के नेक्स्ट डे ही इंस्टॉलेशन टीम आ गई और एसी की फिटिंग का काम स्टार्ट हो गया। सबसे पहले इंडोर यूनिट को इंस्टॉल किया गया, जिसमें वाटर लेवल का यूज करते हुए इंडोर यूनिट की प्लेट को वॉल पर फिक्स किया और इंडोर यूनिट को हैंग किया गया। अब आप सोच रहे होंगे कि इंडोर यूनिट का कवर क्यों रिमूव किया हुआ है, तो अपने व्यूअर्स को बताना चाहता हूं कि जब कॉपर पाइप अंडरग्राउंड होती हैं उस केस में कवर उतारना ही चाहिए, ताकि कॉपर पाइप्स के कनेक्शंस अच्छे से टाइट हो जाएं, क्योंकि कवर उतार लेने से काम करने के लिए